हेलो फ्रेंड, आपका अपना यूट्यूब चैनल मेडिसिन नॉलेज विपिन कुमार में आपका स्वागत है। आज आप जानेंगे 1 वर्ष से 5 वर्ष के बच्चों में होने वाली खांसी सर्दी बुखार के बारे में, जो अधिकांश छोटे बच्चों में हमेशा खांसी सर्दी बुखार हो जाता है। ये डॉक्टर बड़े बड़े लोग लिखते हैं, तो जानते हैं इसके इलाज के बारे में। पहले हम जानेंगे बुखार के बारे में, जो सबसे बेस्ट दवा है पैरासीटामोल, जो मार्केट में कालपोल नाम से मिलता है। अगर आपके बच्चों को बुखार है तो 1 वर्ष से 5 वर्ष के बच्चों को आप 125 मिलीग्राम दिन में 3 बार दे सकते हैं। दूसरा है टैक्सिम ओ सिरप। ये सिरप एंटीबायोटिक है, जो आप 50 मिलीग्राम दिन में 2 बार दे सकते हैं। तीसरा है मोन्टिना एल सिरप, जो रात में 5 ml दे सकते हैं। ये एलर्जी का सिरप है। चौथा है अस्थाकान डीएक्स जूनियर सिरप, जो दिन में 3 बार 5 ml दे सकते हैं। ये खांसी का सिरप है। अगर आपके बच्चों में ये सभी लक्षण दिखाई दे तो आप अपने डॉक्टर से संपर्क करके आप अपने बच्चों को दे सकते हैं, जिससे आपके बच्चों को खांसी सर्दी बुखार में आराम मिल जाएगा। ये दवा जो है बड़े बड़े डॉक्टर लोग यही दवा लिखते हैं। तो अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर करें।